ونستغفر به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد والله أن لا إله إلا الله شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا وشفي أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمد عبده محمد عبده ورسوله أرسله ar الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون علي النبي يا أيها الذين أمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل علي محمد وعلي آل محمد كما صليت علي إبراهيم وعلي آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك علي محمد wa ala ali muhammad kama baraka ala ibrahim wa ala ali ibrahim inna ghawidun majid Allahumma salli ala muhammad madin nabiyil Allahumma salli ala muhammad madin nabiyil Allahumma salli ala muhammad madin bi alimil da'im wa barik masli اللهم صل على محمد في عدد كل دائم دواء وبارك وسلم بسم الله الرحمن الرحيم باب الرجاء ما الخوف وقال سفيان ما في القرآن آية أشد علي من لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم به قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن ابي عمرو عن سيد سعيد بن ابي سعيد المقبوري عن ابي هريره رضي الله تعالى قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله خلق الرحمه يوم خلقها مئة رحمه فامسك عنده 99 رحمه وارسل في خلقه كل رحمه واحده فلو يعلم الكافر بكل الذي عند الله من الرحمه

जो हजरत अबू तब रजी अल्लाह से मरवी है ये बात आज जानते हैं कि इमाम बुखारी रकमल्ल किताबल के तहत वो अहदीस और अबाव लाते हैं जिससे दिल नरम होता है इसलिए कि रखाक रिकत से है और रिकत कहते हैं दिल की नरमी को और जाहिर है कि जब दिल नरम होता है तो नरम ज़मीन में ही बीज बोया जाता है और फसल उगती है जैसा कि काश्तकार जब बीज बोना चाहता है तो पहले ज़मीन को नरम करता है ज़मीन जब नरम होती है अब उसमें बीज डालता है काश्तकारी करता है और साल भर पानी देता रहता है तो फसल हो जाती है बिल्कुल इसी तरीके से इमाम बुखारी ने जो किताब और रिताक ज़िक्र की है इसमें भी इन्होंने वो अहदीस जमा किए हैं जिससे बंदे का दिल नरम होता है दिल की ज़मीन नरम होगी तो उसमें आमाद सालिया का बीज बोया जा सकेगा और फिर अमरे साले की फसल होगी लेकिन अगर दिल नरम नहीं है दिल सख्त है तो ज़ाहरे का सख्त दिल ना तो हक को कबूल करते हैं ना बातिल से हटते हैं इसलिए मां बुखारी ने मुस्तिल किताब किताब और रिकार के नाम से अपनी सही बुखारी को जिक्र फरमाई है कि जिसमें इन्होंने तमाम वही अफवाब और अहदे जमा किए हैं जो दिल को नरम करते हैं बंदे को दुनिया से बेरगबत करके आखरत की तरफ रबत दिलाते हैं तो गोया है के कि किताब और रखाक से जोल फीत दुनिया पैदा होता है की दुनिया आप जानते हैं कि दुनिया से बेरगबती और आखरत की तरफ रगबत का नाम है ज़ाहिर की दुनिया उस यशूस को कहते हैं कि जो दुनिया से बेरगबत होकर आखरत की तरफ रहता है और इस रगबत का ताल्लुक अलब से दिल से है जहरी जवारे से नहीं बज़ाहिर वो दुनिया के अंदर रहता है दुनिया की पोशाक भी पहनता है दुनिया की नेम और नवाल खाता पीता भी है इस दुनिया की आबो हवा के अंदर जीता भी है लेकिन कलब के एतबार से वो दुनिया से बेदार रहता है आखरत की तरफ रात में रहता है इसको कहते हैं जाहिर है दुनिया हाँ वो अलग बात है कि बाज़ा जहदा के अंदर भी दो किस्में हैं बाज वो जहदा है कि जो फिज़िकली भी वो दुनिया की चीज़ों से दूर हो जाते हैं दुनिया की नियमतों से कम से कम फायदा उठाते हैं और बाज़ में है कि जो कलबी तौर पर ज़ाहिर दुनिया रहते हैं कि दिल के एतबार से वो दुनिया से बेजार रहते हैं बेजार का मतलब ये है कि दुनिया से उनको महब्बत नहीं होती हाँ ज़रूरत इसलिए कि दुनिया में इंसान के दो तरह के तल्लुक होते हैं एक मोहब्बत का ताल्लुक और एक जरूरत का ताल्लुक दीन इस्लाम ने दोनों ताल्लुकों को मना नहीं किया लेकिन जहां उसकी आफरत बिगड़ती है तो वहां दीन इस्लाम मना करता है कि दुनिया के साथ अगर मोहब्बत का ताल्लुक रखोगे तो आखरत की तरफ रबत कम हो जाएगी उसकी तैयारी के अंदर हायर होगी मोहब्बत हाँ जरूरत ज़रूरत एक ऐसी चीज़ है कि जिससे कोई भी परी नहीं हो सकता चुनाच दुनिया के साथ ज़रूरत का ताल्लुक रखने का हुक्म है कि खाना पीना हमारी ज़रूरत है पहनना ओढ़ना हमारी ज़रूरत है रहना सहना हमारी ज़रूरत है मकान दुकान हमारी ज़रूरत है और ये दीन इस्लाम का कमाल है कि अल्लाह तबारक ने दुनिया की जितनी चीज़ें हैं इनको इंसान की ज़रूरत बना दिया इसको सिर्फ मोहब्बत तक महमूद ही किया इसको ज़रूरत बनाया और ज़रूरत बनाने का फायदा ये हुआ कि कोई भी शख्स वो दुनिया की चीज़ों से बरी नहीं रह सकता भले वो नबी हो भले उम्मती हो मोमिन हो काफी हो मर्द हो औरत हो बच्चा हो बूढ़ा हो दुनिया की चीज़ों को अल्लाह तबारक ने इंसानों की ज़रूरत बना दिया और जरूरत से इंसान जो आज़ाद भी हो सका नबी है उसको भी खाने पीने की जरूरत है वो भी खाने पीने का है, उसको भी पहनने ओढ़ने की जरूरत है उसको भी रहने के लिए मकान बनाने की जरूरत है उसको भी तवाल तनासर और उन और मोहब्बत के लिए रफ्तिक हयात की जरूरत है क्योंकि यह बात आप जानते हैं कि दुनिया की चीज़ें चार किस्म है। की हैं चार के बाद पाँच की कोई किस्म नहीं हाँ पांचवी अगर कोई तो जिसम नजर आती है तो इन चार चीज़ों ही की ब्रांच तो हो सकती है इसकी कोई आगे मज़ीद उसकी कोई शाख हो सकती है लेकिन मुस्तकिल कोई तो किस्म नहीं है दुनिया चार ही चीज़ों का नाम है आज ये सारी दुनिया के जो दौड़ धूप है एक समेटा समेटी है एक वो जो वो दौड़ लगी हुई है उससे चार चीज़ों के लिए चार के बाद पाँचवीं चीज और अल्लाह तबारक मतला ने उन चारों चीजों को इंसान की जरूरत बना दिया पहली चीज खाना पीना यह खाना पीना माता हयात है इंसान की जरूरत है और खाने पीने से